कि क्या 9वीं फेल बनेगा मुख्यमंत्री? अब सुनिए जवाब। अगर मुखिया के लिए कम से कम 8वीं पास रहने देते हैं, विधायक को कम से कम 12वीं पास रखिए, विधायक 12वीं पास, और सांसद बनने के लिए स्नातक अगर कर दिया जाए, अब यह होगा कि तेजस्वी यादव मुखिया का चुनाव लड़ सकते हैं, क्योंकि 9वीं फेल आप कह रहे हैं ना, तो 9वीं फेल कर रहे तो 8वीं तो जरूर पास किया होगा उन्होंने, ये बात तो समझ में आ रहा होगा। तो 8वीं पास किया है तो मुखिया के चुनाव लड़ लेंगे, लेकिन मोदी जी के कोनो डिग्री नहीं है तो वो मुखिया के चुनाव लड़ने के योग्य नहीं रहेंगे। और अगर आपको सिर्फ दिक्कत तेजस्वी यादव से है, तो तेजस्वी यादव अगर अकेले हटते हैं ना, तेजस्वी यादव को हटाने के लिए जिस दिन ये बीजेपी सरकार ये कानून पास करवाएगी, उस दिन मोदी जी के साथ आधी भाजपा बाहर हो जाएगी चुनाव